have trust issues. बहुत खराब. गैस कर उड़े दाल दोगे. Oh my god. This is your reminder to start the makeover. Nykaa parcel. Time नहीं है, but अभी open करना ही है मेरे को. Hi guys, I'm back to my channel. If you're in this place for the very first time, hi, my name is Rutuja and I hope you guys are doing fantastic. So welcome to another episode of Room Vlogs. This vlog is going to be very birthday centric. Let me quickly give you guys a gist कि मैं क्या बात कर रही हूँ. So my birthday is on the 24th of Feb. My mom's birthday is on the 20th of Feb. So हमारे birthday के बीच में ना 4 दिन का फर्क है and I'm flying 21st रात को and I'm taking my birthday trip basically. So I can't celebrate मम्मा का birthday on the 20th because मेरी भाई का exam 21st को है. He is in his 12th. तो हम लोग mom का birthday थोड़ा सा chill रखने वाले. We are not going to do a lot of tamjam. I've planned an activity for her on her birthday. So I'll definitely be vlogging everything in this vlog itself. So hence हम लोग pre-birthday celebrations कर रहे हैं because मैं खुद मेरे birthday पे नहीं हूँ. Today we are going for a family dinner where we are going to do our pre-birthday celebration for both mom and I. So that's today's plan. Today is the 18th of Feb and also I have to do पैकिंग. मेरे बर्थडे का मैंने कुछ स्टार्ट नहीं किया है. आई हैव नॉट फिगर्ड आउट माय बर्थडे आउटफिट की एट लास्ट ब्लॉग में आपने देखा मैंने न्यू मी एशिया से ना बॉटम वेयर आई हैव फिगर्ड आउट उधर से मैंने ले लिया बट टॉप वगैरह मैंने फिगर आउट नहीं किया है. सो दैट आई हैव टू फिगर आउट. सो बेसिकली दिस ब्लॉग इज गोइंग टू बी वेरी बर्थडे सेंट्रिक एंड बर्थडे प्रेप सेंट्रिक. I'm going to get started with my birthday makeover today itself. The thing is कि तीनों दिन में कुछ ना कुछ मेरा makeover मैं करते रहूँगी, कुछ ना कुछ preps मैं करते रहूँगी because I can't do it in one go. बहुत सारी चीज़ें simultaneously होने वाली है. So to start with my birthday makeover, I am going to go and get my eyebrows threaded. So as you can see, बहुत ज़्यादा growth हो गया है. And guys, मैंने 2 to 3 years से I haven't let anyone touch my eyebrows. I have been shaving my eyebrows with my own hands. I have trust issues. I literally found one lady who did my eyebrows 2 years ago. तो अभी हम सीखेंगे मैं उन्हीं के पास जाऊँ. मेरे घर के नीचे है वो सैलून एक्चुअली. But since it has been like 2-3 years, I hope she's still there. I'm just placing my bets on my luck. So that's that. And yeah, I really wanted to get my eyebrows threaded for a change after so many years. So that's what I'm going to do today. Given I find that lady, if she's not available, I'm going to come back home and do it myself. So yeah, pre-birthday dinner के लिए मैं सिर्फ मेरे eyebrows thread करने वाली हूँ. Face shaving वगैरह मैं जैसे-जैसे trip नज़दीक आएगा वैसे-वैसे करूँगी. And also talking about my nails situation over here, मैंने just nail extensions हटाए हैं. So I'm giving my nails breathing space जितना I can. And जो एक्टिविटी मैंने मॉम के लिए प्लान किया है ना, वो एक्टिविटी के लिए भी मुझे नेल एक्सटेंशन नहीं चाहिए. सो हैंस मैं और उसको पोस्टपोन कर रही हूँ. सो मे बी 21st को ही आई गेट माई नेल एक्सटेंशन. या लेट्स सी जैसे थिंग्स हैपन. आई रियली नीड टू लाइक फिगर अ लॉट ऑफ थिंग्स एज वी गो विद द ब्लॉग. बट फिलहाल लेट्स गो एंड गेट माई आईब्राउज थ्रेडेड. सो द लेडी हु डज माई आईब्राउज वॉज देयर एंड शी डिड सच अ फिनोमिनल जॉब. आई एम रियली लाइकिंग माई आईब्राउज. आई लव द एंगल थिंग शी डज. मैंने बेसिक उनको बोला था कि जो एक्स्ट्रा रहेगा वो बस निकाल के थोड़ा सा एंगल लेने के लिए. एंड या I think I'm gonna start going back to her again. 3 hours later. I'm going for my family dinner, you guys. This is what I'm wearing. I'll show you what I'm wearing once I reach the location because now I'm literally running late and I have back out garden kar liya abhi. Guys, so let's go. Later. So yesterday is the 20th of Feb and today is my mom's birthday. I mean, she's the best mom in the world. I am telling you, we are super duper blessed to have her. And I know mom, you're watching this. I love you. Thank you so much for everything that you do for us and everything that you have achieved. Matlab, everyone in our family looks up to you and you know that. And matlab, even if I be 1% of what you are, मैं हमेशा ये बोलती हूँ when I talk about my mom, मेरा life genuinely सफल हो जाएगा guys, I am telling you. So yeah mom, wishing you very very happy birthday on camera me. So I have decided to surprise her with a pottery date which I have booked for her. So the thing is कि हम दोनों Pisces हैं. Pisces are very creative. उनको ऐसे artistic चीज़ें करने में बड़ा मज़ा आता है and मेरी mom exactly represent करती है Pisces को. इन पर हम दोनों करते हैं. So I just thought कि ये एकदम ऐसा proper मस्त
मस्त होगा उसके लिए, रिलैक्सिंग भी होगा यू नो, एंड वो नया चीज़ें ट्राई भी कर पाएगी, बिकॉज आई नो शी लव्स ट्राइंग न्यू थिंग्स इन लाइफ. सो आई एम डेफिनेटली होपिंग शी लाइक्स माई स्लो की चिल सरप्राइज. आई नो दैट शी इज नॉट एक्सपेक्टिंग दिस. ऑल्सो आई एम गोइंग टू दिस प्लेस कॉल्ड एज द टाइनी क्ले. उनका अपॉइंटमेंट बेसिस पे होता है, एंड आई हैव बुक्ड अ डेट नाइट फॉर मॉम एंड आई. एज यू कैन सी आई एम ऑल ड्रेस्ड अप. मॉम हैज गॉन टू सिद्धिविनायक टू टेक लेसन्स बापा का, तो हैंस मॉम ने इंडियन पहना, तो मैंने सोचा मैं भी इंडियन पहन लेती हूँ, बिकॉज मुझे तो बस रीज़न चाहिए इंडियन पहनने का. सो या एंड ड्रेस्ड अप ऑल इन इंडियन, मस्त ऐसा कुर्ता पहना हुआ है मैंने, एंड नेल्स भी नहीं किए मैंने. नेल्स मैंने कल रखा है अपॉइंटमेंट, बिकॉज आई वाज लाइक मस्त में मेरे को पॉटरी करना है. आई सेंट अ पिक्चर कि मेरे एक्सटेंशन का लेंथ इतना होता है. शी सेड इट्स डूएबल, बट आई वाज लाइक एक दिन में और वेट कर लेती हूँ, और एक दिन और मेरे नेल्स को थोड़ा सा ब्रेक मिल जाएगा एक्सटेंशन से. सो आई एम डूइंग इट टुमारो. सो वंस आई एम बैक फ्रॉम द पॉटरी, आई हैव टू रैप अप पैकिंग टुडे, बिकॉज आई एम फ्लाइंग टुमारो. सो या दैट्स द प्लान. गेस कर गुड़े डाल दो. मैं न्यू इट वॉज एक्साइटेड हो चुकी हूँ. टोल्ड यू शी लव्स ऐसा आर्टिस्टिक थिंग्स. One hour later. So I'm back from pottery and अभी I'm just taking my bag to get it. Fix इसका ना chain निकल गया था दुबई के trip में, तो वो अभी तक वैसा ही है. So I'm just going to get it fixed and then start packing. He said ये दूसरी जगह जाके मुझे fix कराना पड़ेगा. नीचे वाला chain, ये वाला chain गया है, main वाला. One is fine but the other one is not. तो एक ही chain की वजह से मैं नहीं जा सकती ना trip पे. So I'm going to probably take my mom's bag because अभी time नहीं है मेरे पास. Literally tomorrow I have to fly and have to do a lot of things. So yeah, bag change हो जाएगा मेरा यहाँ. This is the bag which I've carried throughout my travels. That one, that is my bag. I'm going to take this one. This is new bag only. हम लोगों ने किसी ने use नहीं किया है, but ये थोड़ा सा इसका थोड़ा messed up हालत है, because ये shifting के time हम लोगों ने use किया था, तो थोड़ा सा dust बैठ गया है उसके ऊपर. तो that I'm definitely going to clean, but बाकी आई फील इसका चेन वगैरह सब कुछ ठीक है गाइज. दिस इज़ योर रिमाइंडर टू ऑलवेज कीप अ चेक ऑन योर चेन्स बिफोर ट्रैवलिंग. जस्ट देख लो एक बार, क्योंकि लास्ट टाइम वो दुबई में निकल गया था. लकीली वो एक्स्ट्रा चेन होता है, बट देन वाई टू टेक रिस्क. यू नो ना एयरपोर्ट पे वो कैसे भी डाल देते आपके बैग्स को, तो जो एकदम ऐसा पता आपको कॉन्फिडेंस हो वही चेन वाला बैग आप कैरी करो. सो आई एम गोइंग टू गो अहेड विद दिस वन. वन इटर्निटी लेटर. इट्स लिटरली 2:13 AM इन द नाइट एंड आई एम जस्ट स्टार्टिंग टू डू माय पैकिंग. सो बेसिकली मैंने सारे आउटफिट्स वगैरह निकाल दिया है, एक्स्ट्रा आउटफिट्स भी मैंने निकाले हुए हैं. सो नाउ आई जस्ट नीड टू पुट एवरीथिंग इन दीज पैकिंग क्यूज. आई लाइक यूजिंग पैकिंग क्यूज बिकॉज दे आर वेरी कन्वीनियंट एंड सब कुछ ऑर्गेनाइज रहता है आपका. यू इजीली फाइंड दम अमेजोन. आई गॉट इट फ्रॉम इरला. सो दैट्स व्हाट आई एम गोइंग टू डू बिफोर आई स्लीप. आई ऑल्सो वॉन्ट टू सॉर्ट माई एक्सेसरीज. सो ये डब्बा मैं हमेशा लेके जाती हूँ व्हेनेवर आई एम ट्रैवलिंग, बिकॉज आई एम बिग ज्वेलरी लवर, तो मुझे सब लगता है. प्लान फॉर टुनाइट बिफोर आई स्लीप इज टू पैक माई क्लोथ्स एंड इज टू सॉर्ट दीज एक्सेसरीज. तो कल मुझे बस मेरा मेकअप एंड एक्स्ट्रा जो बैग्स है या वट एवर अदर मिसलिनियस थिंग मुझे वही डालना है, बट मेन जंक मेरे को अभी सोने से पहले ख़त्म करना है, बिकॉज टुमारो इज़ अ लॉन्ग डे फॉर मी. आई हैव माई नेल अपॉइंटमेंट कल, उसके पहले मैं वैक्स डिजीज कमिंग. आफ्टर माई नेल अपॉइंटमेंट हैव टू गो एंड गेट माई हेयर कट. अब भी मैंने मस्त बैठ के ऑयल लगाया हुआ है, थोड़ा सा ब्रेक ले लेती हूँ मैं आफ्टर आई सॉर्टेड माई आउटफिट. तो मैंने डिसाइड किया कि आई गो फॉर हेयर कट टुमारो. सो मस्त मैं एकदम ऐसा चल रही हूँ मैं लाइफ में. जस्ट फील जब आपका ट्रिप इतना नज़दीक आ जाता है ना, फिर आपको लगता है कि ओके चलो फाइनली लेट्स स्टार्ट रोलिंग, वैसा वाला चीज़. मेरे साथ तो वैसा ही है. जब तक वो आता नहीं है कि 3 घंटे में निकलना है, तब तक हम हो जाएगा कर लोगे ऐसा है मेरा. सो नाउ गाइस 1 आवर में दे रही हूँ खुद को ये सब रैप अप करने के लिए, एंड नाउ लेट्स स्टार्ट रोलिंग. This is my 5th one piece which I'm taking. Just look at this. इसमें मेरे 7 outfits है, and कितने conveniently I can just pack this. Exact 2:59 को I have wrapped up my task. अभी तक थोड़ा सा बाकी है, बट वो कल कर लूँगी. बट main chunk I have done. So let's go now and just sleep. Moments later. Hi guys, so I am finally on my way to get my nails done.
done and to cut my hair. I was just taking a transition video, तो मैंने सोचा YouTube पे भी आके मैं मेरा length बता देती हूँ. I don't have any haircut in my mind. Yesterday I met my friend and she told me कि एक place है उधर, तो hairstyle is really good, so I'm just trusting her words and going there because I really need a new look, you know. मतलब I really need to like chop these off. Literally इधर तक आते हैं मेरे बाल. Now let's go and start the makeover. Later that same evening. This is how my hair looks like. They look so healthy and just look at the volume. He really did a good job. This is the length. I am really liking my hair and I hope you are liking it too. उन्होंने सॉफ्ट कर्ल्स दिए हैं आगे से एंड आई हैव डन थोड़ा सा फेस फ्रेमिंग के लिए भी लेयर्स. दैट्स अबाउट माय न्यू हेयर कट. सो दीज आर माय बर्थडे नेल्स एंड दे लुक लाइक. आई होप द कैमरा इज कैचिंग इट बिकॉज वाइट एंड ग्लिटर लगाया मैंने. नाउ आई एम गोइंग टू फाइनली मूव ऑन टू द लास्ट स्टेप व्हिच इज फेस शेविंग. आई हैव ऑलरेडी सीन माय फेस शेविंग रूटीन, सो आई एम जस्ट गोइंग टू पुट यू इन time lapse and all the products I will be linking in the description box below in case you are interested. A few minutes later, I am done with my face shaving and before I go in with a face mask, I just received my Nykaa parcel. Just look at the box. So I'm thinking of doing a mini haul. टाइम नहीं है बट अभी ओपन करना ही है मेरे को बिकॉज आई हैव ऑर्डर प्रोडक्ट्स फॉर द ट्रिप. दिस इज द फर्स्ट प्रोडक्ट विच वी हैव. ये सेटाफिल डैम है. दिस इज फॉर सॉरो, नॉट फॉर मी. देन मैंने नोज पैचेस मंगाए. आई फाइनली रीस्टॉक्ड ऑन माय फेवरेट क्लेंजिंग ऑयल. दिस इज द राइस वाटर ब्राइट फ्रॉम ए शॉप. आई रियली लव्ड इट. मैंने ट्रिप के लिए ही मंगाया था. जिस लुक एट दिस, इतने सारे प्रोडक्ट्स है. ये लिप बाम जो मेरा ख़त्म हो गया है. देन काजल मेरे पास के ब्यूटी का है बट मुझे ये कोलाफर का चाहिए था ट्रिप के लिए. पूरे परचेज पे आई गॉट दीज टू फ्रीबीज. आई थिंक और एक है फ्रीबी. सी ये तीन फ्रीबी मुझे मिले एकदम टाइम पे आई गाइस. ये देखो ये मॉइस्चराइजर भी आई एम गोइंग टू टेक. ये फेस वॉश वगैरह. फेस वॉश तो मैंने सेटाफिल का लिया है बट यार ये सारे फ्रीबीज ना मुझे बहुत काम आते हैं ट्रिप के लिए. सो ये सब मैं अभी पैक करूँगी. देन द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, दिस इज अ बॉडी सनस्क्रीन. दिस इज फ्रॉम Nivea. Then I have stocked on my favorite hair combo. This I got in combo offer. I think 8-10 का मुझे कुछ पड़ा ये, तो बहुत अच्छा डील मिला है मुझे ये. एक साल से have been using this. Also मैं ना इनका hair mask भी use करती हूँ same variant का. Love Beauty Planet, onion black seed and patchouli का hair mask. तो ये तीनों मैं use करती हूँ मेरे hair care routine के लिए. Then इस पर मुझे 50% off मिला. A body lotion again. This has SPF 30. Then आई गॉट दिस. ये ब्रांड मुझे बहुत अंडर रेटेड लगता है. दे रियली प्रोड्यूस सम अमेजिंग बॉडी केयर प्रोडक्ट्स यू गाइज. देन आई ऑल्सो ऑर्डर दिस लिपस्टिक. दिस इज द लैक्मे फॉर एवर मैट लिक्विड लिपस्टिक. ये कलर मेरी मॉम को बहुत पसंद है तो ये मम्मा के लिए ही है. लास्ट प्रोडक्ट इज दिस इज माई होली ग्रे. दिस इज द डॉट एंड की का विटामिन सी मॉइस्चराइजर. ओ माई गॉड यू गाइज, दिस गिव्स यू रियल ग्लो. आई लव दिस, आई लव दिस. अभी फेस मास्क निकालने के बाद मैं यही लगाने वाली हूँ. सो या दैट वॉज अबाउट माई नायका हॉल. बहुत ज़्यादा बड़ा रब्बा था एंड देखा ना आपने, इतना इंपॉर्टेंट चीज़ें था. तो ना आई एम जस्ट गोइंग टू गेट बैक टू पैकिंग बट उसके पहले आई जस्ट नीड टू अप्लाई माई फेस मास्क. सो फेस मास्क साइड बाई साइड सूखेगा और मैं साइड बाई साइड पैकिंग करूँगी. सो फॉर माई फेस मास्क अगेन आई एम गोइंग विथ माई फेवरेट फ्रॉम डॉट टेन की. सो इट्स द पॉल्यूशन प्लस एक्ने डिफेंस ग्रीन क्ले मास्क. आई जस्ट love this product. Face mask is on and now I'm just going to wrap up my final packing. Eventually, so I am all set to leave for the airport and I'm all set to finally go on my birthday trip. I am so excited for all the travel content that is going to come your way. All the travel videos are going to be super informative. So yeah, if you like this video, you know the drill. Make sure you like button, subscribe to my channel, also hit the bell icon so that you whenever I upload a new video on YouTube. And also go and follow me on my Instagram. I'm uploading every day on Instagram Reels and YouTube Shorts. So go and fatafat follow me and that's that. Stay tuned for a lot of travel videos and I'll see you in my next one, you guys. Until then, live and let live. Take care, bye.
wish me happy Julie because of you. And guess where I'm going?